5 ऐसे पौधे जिनके कटिंग को पानी में आसानी से उगा सकते हैं। पहला पौधा मनी प्लांट का है। इसे मिट्टी और पानी दोनों में लगा सकते हैं। दूसरा पौधा स्नेक प्लांट का है। इसे इसके पत्तों से नया पौधा बना सकते हैं। अगला पौधा जेड प्लांट का है। यह एक लकी प्लांट है। इसे लगाने के लिए इसके 5 इंच तक के कटिंग को पानी में डालकर छोड़ दें। चौथा पौधा पर्पल हार्ट का है। इसके पर्पल कलर के पत्ते देखने में बहुत सुंदर लगते हैं। लास्ट वाला पौधा स्पाइडर प्लांट है। इसके पानी को हर 5 से 7 दिनों में बदलना चाहिए ताकि पौधे की जड़ें स्वस्थ बनी रहें।